बार बार कोशिशें करते हो पर हर बार मंजिल से थोड़ा दूर रह जाते हो। हर बार पूरा जोर लगा देते हो पर थोड़ा पीछे रह जाते हो। डू यू एवर ट्राई टू थिंक व्हाई डज इट हैपन? इसका मतलब यह नहीं कि आपकी मेहनत में या आप में कोई कमी रह गई, बल्कि इसका मतलब यह है कि उस मंजिल तक पहुंचने की, उस मंजिल को हासिल करने की आपके पास जरूरत तो थी, लेकिन एक साफ और सच्चा मकसद नहीं था। अंतर समझो जरूरत में और मकसद में। नौकरी, पैसा, खूबसूरत जीवन साथी, घर, गाड़ी, ये सब जरूरतें हैं जिंदगी की, मकसद नहीं। किसी भी सफल और महान इंसान की कहानी उठाकर देखो तो पता चलेगा वो इंसान सफलता की